दोस्तों, भास्कर ऑडियो टेस्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। ये देखिए फ्लिपकार्ट से ये हमारा आया है। क्या आया है ये आपको हम इधर दिखाता। ये देखिए, ये कारसेड 6 इंच बूफर ऑडियो स्पीकर 8 ohms 100 वाट, ये सारा कुछ RMS पावर 100 वाट, सब बूफर पैसिव, मतलब कि इनको जितना लिखना आता था सब लिख दिए हैं। बूफर भी, सब बूफर भी, RMS 100 वाट। अरे भाई, RMS 100 वाट तो हमारा 12 इंच वाला भी नहीं है। ये सारा कुछ है। 999 रुपया रेट काट के 266 लिखे हैं, 73% ऑफ दिखा रहे हैं। और कुछ हमारा ये इस तरह से, बाद बाकी तो ये खुलने चल ही रहा है। ये दिखाना बड़ा ज़रूरी था आपको। तो चलिए दोस्तों, फ्लिपकार्ट से हमने कारसेड कंपनी का 6 इंच बूफर हमने मंगाया है। अब इसको ज़रा सा हम यहाँ पे कुछ छुरी चाकू चला दें दोस्तों, खुल जा बेटा सिम। ये देखिए, आप लोग भी देखिए, आप लोग भी 6 इंच सबवूफर बोल रहे थे बजट में। हमारे कई दोस्तों ने कमेंट किया था कि सर बजट में कोई हमको 6 इंच का बूफर दिखाइए। तो ये हमको दिखा, और कंपनी भी कारसेड की है, ठीक ठाक बनाती है ये कार्स के लिए सारा कुछ। तो हमने सोचा मंगाया जाए, देखते हैं क्या होता है। और आज ये दोस्तों केवल अनबॉक्सिंग ही नहीं हो रही है। आप सोचिए कि ये भी अनबॉक्स हो जाएगी, नहीं, अब आपके चैनल पे कई दिन से टेस्टिंग चल रही है। ये इस पर कोई स्टिकर ही नहीं है। चलो, कम से कम इतना बड़ा वाला मैग्नेट तो नहीं निकला। यहाँ पे थोड़ा ऊबड़ खाबड़ सा सामने से कुछ ऐसा। भाई ये सब पेस्ट टोस्ट क्यों नहीं साफ़ कर देते हो भाई? पेपर तो अच्छा लगा इनका, इन्होंने ये जो पेपर यूज़ किया है ये तो ठीक ठाक है। अब बात बाकी, इस रेंज में आपको फोम के अलावा जल्दी रबड़ वबड़ नहीं देखने को मिलेगी। ये आप देख रहे हैं, इसका ये मजबूत है, बॉडी वगैरह काफ़ी मजबूत है। मैग्नेट भी ठीक ठाक साइज़ का है। अब 6 इंच के लिए नॉर्मल हमको बजाने के लिए ठीक है। और बात बाकी ये ऐसा है। और तुम बेटा ज़रा इस तरह के कुछ ये डिब्बे में ये आया है, और इसके ऊपर कोई ऐसा पैकिंग नहीं था। यहाँ पे भी देख लीजिए, मतलब कि इनको जितना लिखना आता था सब लिखे हैं। मैक्सिमम पावर 320 वाट, नॉर्मल 120 वाट, साइज़ 8 इंच, मतलब कि साइज़ में भी इन्होंने कोई कमी नहीं की, 8 इंच बढ़ा दिया। और बात बाकी अब हम सोच रहे हैं कि ना पढ़ें तो ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों, कुछ ये हमारा इस तरह का ये बॉक्स में आया। बॉक्स को किनारे करो, जो ज़रूरी चीज़ है ये अब आप देख लिए। अब दोस्तों ज़रा सा हम यहाँ पे कुछ ऐसा सेटअप बनाएं कि अब केवल अनबॉक्सिंग नहीं, अब फटाक से आपको साउंड भी इसका टेस्ट करके सुनाएं कि ये हमारा 250 में, 260 रुपये में हमने, हमारे पास पर कुछ गिफ्ट कॉइन भी पड़ी थी, उसको भी लगा दिया। तो कुछ ऐसा 240-40 में पड़ा है। उस हिसाब से ऐसे देखने से नहीं पता चलता है जब तक हम इसकी ऑडियो की परफॉर्मेंस ना देखें कि कैसी आ रही है। तो चलिए दोस्तों, फटाक से हमारा वही पुराना TPA 3118 यहाँ पे पूरा सेटअप हमने लगा दिया, जैसे हम लगाते हैं 3118। बैटरी से बेस टेबल को पावर दे दिए हैं, और हमारा ये तैयार है। इस पर हम मोबाइल लगा के ऑडियो देंगे। पहले हम पावर ऑन कर देते हैं दोस्तों। ये हमारा पावर आ गया है, हमारा बूफर ऊपर यहाँ पे प्लेस है। अब आपको थोड़ा थोड़ा ये भी दिखता रहे, आपको बोर्ड दिखने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आपको मेन यहाँ पे हम कितना बेस और कितना ट्रेबल दे रहे हैं, इससे आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। अभी हमने दोनों को बंद करके रखा है, और अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। फटाक से कोई ऑडियो चालू करते हैं, एक म्यूजिक डाल रहे हैं। बेस ट्रेबल अभी बंद है। हम दोनों चीज़ों को कम ज़्यादा करके आपको हम दिखाते रहेंगे दोस्तों। चलिए, ट्रेबल, बेस, अभी तक तो सही चल रहा है। और कुछ
ट्रेवल को कम कर दें। और आगे अगर आप 250 रुपये में कोई ऐसा नॉर्मल मोनो सिस्टम बनाना चाहते हैं, ठीक है दोस्तों, कोई ख़राब नहीं है, ठीक ठाक बेस आ रहा है। कम ऑन। एक बार नज़दीक से देख लीजिए। कुछ और आप लोग दोस्तों अगर कोई नॉर्मल कार में लगाना चाहते हैं, नॉर्मल म्यूज़िक सुनना चाहते हैं, घर में नॉर्मल सिस्टम बनाना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा बज रहा है ये 250 रुपये के 6 इंच वूफर में। मेरे को अच्छा लगा। ये कारसेट कंपनी का आया हुआ है। कार के लिए ही ज़्यादातर ये इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं अपना म्यूजिकल। तो ज़रा सा 1 सेकंड बंद करते हैं। ये आप लोगों को ये करीब करीब हमने साउंड को टेस्ट करके दिखाया है। 1-2 सॉन्ग और भी चला लेंगे, ज़रा सा कुछ ऐसा वोकल में भी सुन लेंगे कि कैसी परफॉर्मेंस आ रही है। घर के लिए अगर हम लोग बनाते हैं नॉर्मल, तो कम बजट में अच्छा लगा मेरे को। कहीं अच्छा क्या कमी होती है जब हम कुछ कम रेंज के बूफर या इन सब चीज़ों को यूज कर रहे हैं, तो वहाँ पे हम क्या नहीं कर पाएंगे, ये चीज़ हम बता दे रहे हैं। जैसे कि बहुत महंगे बूफर्स, सब बूफर्स में हम इसको फुल कर देते हैं, तब भी वहाँ पे बेस आता रहता है। लेकिन इन सब में क्या होता है कि बेस आपको उतना ही मिलेगा,
लेकिन बेस को आपको थोड़ा कम करके रखना होगा। आप इतना कम करके रखिए, बेस में कोई कमी नहीं होगी। इसका बेस जब हम यहाँ से ले जा रहे हैं तो वो आपको यहीं पे ही फुल हो गया। अब इतना जो हम ले गए, ये एक्स्ट्रा ले गए, एक्स्ट्रा में क्या हो रहा है कि इसको पूरा पावर यहीं मिल गया। अब हम ज़्यादा से ज़्यादा ये कर रहे हैं तो ये गलत है। हमारा अगर हैवी पैसे का है तब तो ठीक है। यहाँ पे ये रख दीजिए। ट्रेबल आप कहीं पे भी रख सकते हैं। आप ट्रेबल को फुल कर सकते हैं, ट्रेबल को हाफ पे रख सकते हैं, जितना आपके कान में न लगे आप उतना ज़्यादा इसको रख लीजिए, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये आपने इस बात को भी कायदे से हमने आपको समझा दिया होगा दोस्तों। अगर आप सोचे कि नहीं हम पैसा भी कम लगाएं और बेस भी खोल दें तो नहीं हो पाता है। कॉइल छोटी होती हैं और भी तमाम चीज़ें होते हैं दोस्तों, जो ज़्यादा पैसे में उन लोग फिर बहुत अच्छी चीज़ लगाते हैं, तभी खुल के हमारी सारी चीज़ें आ जाती हैं। हम बार बार यही कह रहे हैं कि नॉर्मल सिस्टम हम लोग को जब बनाना हो या कार में जस्ट हमारा ऑडियो चले। अब ऐसा भी नहीं है बेस नहीं आ रहा है, कायदे का आ रहा है दोस्तों। तो एक सॉन्ग और चला के और फटाफट अब इसको समाप्त किया जाए दोस्तों। अब आपको ज़रा सा हम एक सॉन्ग ऐसा सुना दें जिससे आपको गले की वोकल वगैरह ये सब भी पता चल जाए। और थोड़ा रोक रोक के चलाएंगे और बहुत तेज़ नहीं कर रहे हैं, ये आप देख लीजिए। हमने बेस को कम करके रखा है, ट्रेबल भी करीब करीब थोड़ा कम करके रखा है, ये आप देख लीजिए। और नॉर्मल हम यहाँ का वॉल्यूम भी नॉर्मल ही रखे हैं। अब चला रहे हैं जैसे आपको पूरा समझ में आए। ये आप लोगों ने सुना होगा कि कैसा है ये। थोड़ा सा और कुछ वोकल हम बजाएं ज़रा सा कि समझ में आए। वोकल बहुत तेज आ रही है, काफ़ी तेज आ रही है। हमने हर तरीके का आपको कुछ न कुछ सुनाने की कोशिश किया कि हर तरीके की अब आप जो भी आवाज़ सुनते हों, अगर ऐसा टनक वाली सुनते हैं तो वो भी क्लियर आ रही है। चिल्लाने वाली आवाज़ काफ़ी ज़्यादा तेज़ आ रही है। लाउडनेस, जिसको लाउडनेस कहते हैं, वो काफ़ी है। बेस आपने देख ही लिया, अच्छा बेस आ रहा है, ठीक ठाक आ रहा है। और बाद बाकी सारी चीज़ें मेरे को समझ में आई। बॉडी डायफ्राम वगैरह ठीक है, मजबूत है। मैग्नेट 6 इंच में इस प्राइस में जितना होना चाहिए है, ठीक है। और बाद बाकी पेपर वगैरह ये सारा कुछ दोस्तों हमने अब आपको दिखा दिया। और आज हम ऐसा नहीं कि डिब्बा खोल के आपको स्पीकर दिखाए, सीधे टेस्ट ही करके दिखा दिए। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारी ये अनबॉक्सिंग टेस्टिंग आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। आप लोग लाइक नहीं करते हो दोस्तों, और बहुत कम लाइक रहता है, तो हमको ऐसा नहीं लगता कि हम अच्छी वीडियो बना रहे हैं। पता नहीं कि सही दिशा में जा रहे हैं कि गलत दिशा में। आपके कमेंट, आपकी लाइक ही हमको थोड़ा सा हौसला बढ़ाती है हमारा। तो दोस्तों आपका एक और भी चैनल है, कई वीडियो में बता रहे हैं, भास्कर्स R&D। वहाँ भी गजब गजब की टेस्टिंग, आप ऑडियो टेस्टिंग और बहुत सारी जानकारियाँ वहाँ से भी ले सकते हो। और अपने इस चैनल भास्कर ऑडियो टेस्ट पे भी जिन दोस्तों ने ना सब्सक्राइब किया हो, कृपया सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। भास्कर ऑडियो टेस्ट में आज इतना ही।
कल नई वीडियो के साथ आपसे फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।